हेलो हेलो सर। जी भैया बताएं। आपसे एक बात करनी थी। बताएं। ये मतलब यहाँ पे मतलब क्या है ये सिचुएशन। ये जो जगह आप ये- देख रहे हैं, जी ये केदारपुर के पास में टंकी लगी हुई है। जी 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 ये दुकानें हमारी हैं। जी जी यहीं पे हम सोच रहे हैं इनसाइड लखीमपुर खीरी, जी जी। वो चैनल हमारा है सोशल मीडिया का। यहीं पे ऑफिस हो जाएगा। अच्छा, ये जो बीच में दुकान है ये तीनों। हाँ, यहीं पे जो है अपना ऑफिस बनाऊंगा। जी लोगों की सहायता करने के लिए, जी केवल लोगों के लिए होगा ये। जी और फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई पैसा नहीं, कोई दलाली नहीं, कोई मक्कारी नहीं यहाँ पे। जी तो इसलिए इसका शुभारंभ हम बहुत जल्दी से जल्दी करने वाले हैं। कि पीड़ित जो कमजोर लोग हैं, पीड़ित हैं, जी वो आए यहाँ पे। मैं नंबर चला दूंगा जी जी ठीक है। जी आए, फोन करें, ऑफिस आए यहाँ पे, ये सुनने वाला है। जी। और उनकी जो भी दिक्कतें होंगी